व्हाट्सअप गाइस, थैंक्स फॉर वाचिंग अनदर एपिसोड। दिस इज पीयूष। तो अगर आप मेरे चैनल को पहले से फॉलो कर रहे हैं तो आपको पता होगा मैंने अपने चैनल पर अभी तक काफ़ी सारे स्मार्ट बैंड की अनबॉक्सिंग करी है, जिनमें से कि एक का गिव अवे भी चल रहा है। तो अगर आपको उसमें पार्टिसिपेट करना है तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर मुझे फॉलो कर सकते हैं और फेसबुक पर मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर आपको उसकी अपडेट मिल जाएगी। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट में मैंने पिन करा है। तो आज हम ऐसे ही एक प्रोडक्ट की अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जो कि ये रहा। तो ये MI का स्मार्ट बैंड 3। तो बिना वेस्ट करे टाइम चलिए कर लेते हैं इसे अनबॉक्स। तो आज काफ़ी दिनों बाद मैं फिर से अपने अनबॉक्सिंग नाइफ के साथ हाजिर हो चुका हूँ। और क्या बात है, क्या वे ऑफ प्रेजेंटेशन है लड़के का। देखिए यहाँ पर एक फ्लावर लगा हुआ है। वैसे आएगा नहीं, मैंने लगाया सिर्फ प्रेजेंटेशन के लिए, अच्छा लग रहा है इस वजह से। और बॉक्स ऊपर से ट्रांसपेरेंट है। पहले इसे लड़कियों वाले सोकों को साइड कर लेते हैं। और यहाँ पर आप MI लिखा देख सकते हैं। इसके अपोजिट साइड भी आपको MI लिखा मिलेगा। बाकी बॉक्स प्लेन है और पीछे की तरफ आपको इसका टेक्निकल डाटा मिलेगा कि इसमें क्या क्या मिलता है हमें। तो ये सब चाइनीज़ में है, तो इसे पढ़ने से कोई फ़ायदा नहीं है, ना ही हम पर पढ़ा जाएगा। तो बिना वेस्ट करे टाइम इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। इसे अनबॉक्स करने के लिए इसको आपको यहाँ से ओपन करना पड़ेगा, लाइक दिस। वाओ, डिस्प्ले की क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। और सच में कितनी अच्छी साइन है मैं बता नहीं सकता आपको। इस पर इतनी अच्छा ग्लोसी साइन आ रही है। अभी से कर लेते हैं साइड में। और यहाँ पर आप देख सकते हैं एक बैंड है इसके अंदर ब्लैक कलर का और एक्स्ट्रा। तो इसे देख लेते हैं। इसकी बिल्ड क्वालिटी हाथ में लेती काफ़ी ज़्यादा अच्छी लग रही है। और यहाँ पर मैंने काफ़ी अलग स्टेप्स भी बाय करे हुए हैं, अगर अलग कलर में स्टेप्स बाय करे हुए हैं। अगर आपको ये बाय करने हैं तो आपको लिंक इनका डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट में मैंने पिन करा है। और बाकी बॉक्स में आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है एक USB चार्जिंग डॉक। और फिर से इसमें लेंथ का इशू, पता नहीं क्यों लेंथ छोटी देते हैं, आई डोंट नो। और बाकी एंड में हमें बॉक्स में एज़ यूजुअल यूज़र मैनुअल मिलती है, जो कि यहाँ पर चाइनीज़ या जैपनीज़ लैंग्वेज में लिखी हुई है। मुझे नहीं पता किस में लिखी हुई है, लेकिन ये पढ़ी तो जाने वाली है नहीं हमसे, तो अभी इसे साइड में कर देते हैं। तो फाइनली सारे बॉक्स के कंटेंट सामने हैं आपके। और बॉक्स में हमें कुछ देखने के लिए नहीं मिलता, तो बॉक्स को साइड में करते हैं और बात करते हैं इसके फीचर्स की। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे इसके रिस्ट बैंड की, कि इसका रिस्ट बैंड की क्वालिटी कैसी है। तो हाथ में लेते ही आप इसकी क्वालिटी का अंदाज़ा लगा सकते हैं। इससे पहले मैंने 15,000 तक के स्मार्ट बैंड की अनबॉक्सिंग करी है, लेकिन इसकी जो रिस्ट बैंड की क्वालिटी है वो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ और काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी है। यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरे पास और भी रिस्ट बैंड है एक्स्ट्रा कलर्स में। तो यहाँ पर इस वाले की जो क्वालिटी है वो हल्की सी लो है ब्लैक वाले से, लेकिन ये ग्रे वाले की क्वालिटी और ब्लैक वाले की क्वालिटी लगभग सेम ही है। तो आप इनमें से दोनों में से किसी को भी बाय कर सकते हैं। मैंने इनके भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिए हैं। और यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉक सिस्टम। तो लॉक सिस्टम भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा मिलता है और ये एल्यूमिनियम से बना हुआ है ये वाला पोर्शन। इसकी बिल्ड क्वालिटी वाकई में काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। अभी रिस्ट बैंड को कर देते हैं साइड में और चलते हैं अपने फिटनेस ट्रैकर की तरफ। तो फिटनेस ट्रैकर काफ़ी अच्छे तरीके से पैक होकर आया, आप यहाँ पर देख सकते हैं। और इसकी डिस्प्ले पर जो शाइन आ रही है वो काफ़ी अच्छी लग रही है। तो अभी इसे पहले बाहर निकाल लेते हैं। काफ़ी ज़्यादा शाइनी है इसकी स्क्रीन। और यहाँ पर आपको लग रहा होगा कि ये अभी ऑन है, तो नहीं, यहाँ पर स्टिकर लगा हुआ है, तो इसे रिमूव कर लेते हैं। दैट्स इट। आप देख सकते हैं कितनी ज़्यादा शाइनी है ये। और नीचे की तरफ आप एक सर्कल देख सकते हैं, अंदर की तरफ को प्रेस है। तो ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप इसके ऑप्शंस को सेलेक्ट कर सकते हैं थोड़ी देर टैप कर। एंड आपको इसे ऑन करने के लिए भी सेम करना होगा, इस पर टैप कर रखना होगा। और आप यहाँ पर देख सकते हैं ये ऑन हो चुकी है। तो इसका स्क्रीन साइज़ हमें मिलता है 0.78 इंचज़ का। और ये है एक OLED स्क्रीन। और इसकी ब्राइटनेस भी काफ़ी सही सी है। और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि ये एक ऑप्शन शो कर रहा है और ऊपर जैपनीज़ में कुछ लिखा है। जैपनीज़ का तो मुझे पढ़ना आता नहीं है, तो मैं ऑप्शन से ये अंदाज़ा लगा सकता हूँ कि अभी हमें इसे फ़ोन के साथ कनेक्ट करना है। पीछे की तरफ हमें यहाँ पर MI का साइन देखने के लिए मिल जाता है और उसके ऊपर हार्ट रेट सेंसर। और बाकी बिल्ड क्वालिटी इस फिटनेस ट्रैकर की काफ़ी अच्छी है। ये प्लास्टिक से बना हुआ है। ये फिटनेस ट्रैकर 50 मीटर्स तक वाटर प्रूफ है। तो इसे आराम से लेकर आप स्विमिंग पूल में कूदिए या नहा लीजिए, इसे पहनकर कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला इस पर। आप इसे कुछ इस तरीके से कनेक्ट कर चार्ज कर सकते हैं। इसके अंदर में बैटरी मिलती है 110 mAh। और इसका जो प्रैक्टिकल चार्जिंग टाइम है वो है 2 से 3 घंटे। और आप इसे यूज़ कर सकते हैं एक बार चार्ज करने के बाद आराम से 20 से 25 दिन। मैं इसे पर्सनली यूज़ कर रहा हूँ, अभी मेरे को 2 वीक्स हो गए और इसकी बैटरी सिर्फ 10% ही गई है। तो मैं कह सकता हूँ कि 20 डेज से भी ज़्यादा चल जाएगी। तो अभी इसे कर लेते हैं इसके बैंड के साथ कनेक्ट। और चलिए बात कर लेते हैं इसके अंदर हमें ऑप्शन क्या क्या मिलते हैं। लगाने के बाद आप देख सकते हैं थोड़ी सी स्क्रीन बम्प है ऊपर की तरफ। तो इसमें आराम से आपको छोटी मोटी स्क्रैच देखने के लिए मिल सकती हैं, छोटी का बड़ी भी देखने के लिए मिल सकती हैं अगर आप इसे अच्छे से नहीं रखोगे। तो इसके लिए बेहतर ये होगा कि आप इसके लिए एक स्क्रीन गार्ड भी बाय कर सकते हैं। तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अगर आप चाहते हैं उसे बाय करना। और हाँ, एक बात और, पहनने के बाद ये स्मार्ट बैंड काफ़ी प्यारा लगता है। जैसे मैंने बताया, इस ग्लोसी स्क्रीन ने तो बिल्कुल दिल जीत लिया है और हाथ में पहनने के बाद एक अलग ही लुक आता है। वाह। तो अभी कर लेते हैं इसे जल्दी फ़ोन से कनेक्ट। तो फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए आपको फ़ोन में ऐप निकालनी होगी MI Fit। एंड इसमें आपको कनेक्टिविटी के लिए मिलता है Bluetooth 4.2। और आप इस फिटनेस ट्रैकर को एंड्रॉयड और iOS दोनों के साथ कनेक्ट कर सकते हैं।
एक बार ब्लूटूथ से कनेक्ट होने के बाद जब ये ऐप से कनेक्ट हो जाएगा तो आप यहाँ पर ऑप्शंस देख सकते हैं। यहाँ पर बैंड पर क्लिक करना है एंड देन ये कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर आप देख सकते हैं अपडेट हो रही है। तो अपडेट होने के बाद आपको दिख जाएगा यहाँ पर ये जैपनीज़ में जो भी लिखा था इंग्लिश में कन्वर्ट हो चुका है। मीन्स ये जल्दी इंडिया में भी अब लॉन्च होने वाला होगा। तो कनेक्ट होते ही आपको यहाँ पर पता चल जाता है कि इसके अंदर कितनी बैटरी है। तो यहाँ पर 76% बैटरी है और नीचे की तरफ आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। तो हम बात करेंगे सिर्फ मेन ऑप्शंस की। आपको इसमें एक ऑप्शन मिलता है इनकमिंग कॉल का। मीन्स अगर आपका फ़ोन इस रिस्ट बैंड से कनेक्ट है तो आप कॉल को रिजेक्ट कर सकते हैं MI रिस्ट बैंड की हेल्प से। और नीचे की तरफ आपको और मिल जाते हैं लाइक अलार्म सिस्टम, आप इसमें अलार्म सेट कर सकते हैं। और यहाँ पर मोर में चलते हैं तो आपको और काफ़ी सारे ऑप्शंस मिल जाते हैं। आप इसमें मैसेज नोटिफिकेशन पा सकते हैं, सिर्फ नोटिफिकेशन ही मिलेगी आपको। बाकी आप इसके अंदर अपने गोल्स को भी सेट कर सकते हैं और गोल्स नोटिफिकेशन भी मिलती है और आपको इसमें डू नॉट डिस्टर्ब का भी ऑप्शन मिल जाता है, DND। और बाकी हमें कुछ और ऑप्शंस मिलते हैं लाइक फाइंड बैंड का। मीन्स अगर आप अपने बैंड को कहीं रखकर भूल गए हैं और वो फ़ोन से कनेक्ट है तो आप इस पर क्लिक कर दीजिए, आपका बैंड बीप करना चालू कर देगा। ये भी काफ़ी सही ऑप्शन है। और नीचे की तरफ आपको और ऑप्शंस मिल जाते हैं और यहाँ पर आपको और भी ऑप्शंस मिल जाते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर मिलता है बैंड स्क्रीन लॉक। आप बैंड की स्क्रीन को लॉक कर सकते हैं। और डिस्प्ले सेटिंग में आपको काफ़ी सारे ऑप्शंस मिलते हैं। ये वही ऑप्शंस हैं जो आपको रिस्ट बैंड के अंदर देखने के लिए मिलेंगे। लाइक आपको इसमें हार्ट रेट सेंसर मिलता है, स्टॉप वॉच मिलती है, मेन्यू सेटिंग्स, ये सारी चीज़ मिलती है। तो आप अपने हिसाब से इन्हें अरेंज कर सकते हैं कि आप पहले वॉच के अंदर क्या देखना चाहेंगे। तो अब बात कर लेते हैं स्मार्ट बैंड की। सिर्फ स्मार्ट बैंड की स्क्रीन को ऑन करने के लिए आपको इस सर्कल पर सिर्फ आपने एक बार टैप करना है और देख सकते हैं आप स्क्रीन ऑन हो चुकी है। अब मेन्यूज़ में एंटर करने के लिए आपको स्लाइड डाउन और स्लाइड अप कर सकते हैं। वहाँ पर जाकर आप मेन्यूज़ में एंटर कर सकते हैं और मेन्यूज़ में यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। तो स्लाइड कर सकते हैं आप राइट की तरफ और यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन देखने के लिए मिल जाएंगे। एंड बेस्ट पार्ट अबाउट दिस स्मार्ट बैंड की आपको और ऑप्शन तो इसके अंदर मिलते हैं, साथ में कुछ ऐसे फीचर्स मिल जाते हैं जो स्मार्ट बैंड में ज़रूर होने चाहिए, लाइक स्टॉप वॉच। आप अगर जिम एंथुसियास्ट हैं या रनिंग वगैरह पर जाते हैं तो आपके लिए स्टॉप वॉच काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो इसके अंदर हमें स्टॉप वॉच का भी ऑप्शन मिल जाता है। आप इसकी स्क्रीन को भी चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको स्क्रीन फेसेस मिलते हैं। तो स्क्रीन फेसेस को चेंज करने के लिए आपको, जैसे मैंने बताया, सर्कल पर थोड़ी देर टैप कर रखना है और यहाँ पर काफ़ी सारे फेसेस आ जाएंगे और आप इन्हें स्लाइड डाउन या अप कर सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर चलें तो आप नीचे की तरफ करते ही आपको यहाँ पर नोटिफिकेशन भी मिल जाती है। नोटिफिकेशन देखने के लिए भी मिल जाती है। जैसे मैंने बताया, आप इसमें मैसेज नोटिफिकेशन या कॉल नोटिफिकेशन को पा सकते हैं। और इसमें हमें स्टेप्स का भी ऑप्शन मिलता है, कैलोरीज बर्नर, डिस्टेंस मेजरमेंट, ये सारे ऑप्शन देखने के लिए मिल जाते हैं। और यहाँ पर हम इस रिस्ट बैंड में बैटरी भी देख सकते हैं कि इसके अंदर कितने % बैटरी है। ज़रूरी नहीं है कि इसे फ़ोन से कनेक्ट कर ही आप इसके अंदर की बैटरी देखें, आप इसमें डायरेक्ट भी बैटरी देख सकते हैं। और ये काफ़ी रेयरली देखने के लिए मिलती है स्मार्ट बैंड के अंदर। इस रिस्ट बैंड में हमें वेदर का भी ऑप्शन मिल जाता है। जब आप इसे फ़ोन से कनेक्ट करते हैं और फ़ोन अगर आपका इंटरनेट से कनेक्ट है तो अपने आप अपडेट कर लेता है कुछ दिन का वेदर को कि आगे का वेदर कैसा होगा। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है। और बाकी हमें इसमें देखने के लिए मिल जाता है हार्ट रेट सेंसर। तो चलिए इसे मेजर कर देखते हैं। तो पहली बार में अगर आप किसी भी स्मार्ट बैंड से अगर अपने हार्ट रेट को मेज़र करते हैं तो पहली बार में ज़्यादा ही आएगा, लेकिन उसके बाद सही आता है। तो ये 90% की एक्यूरेसी से आपके हार्ट रेट को मेज़र करता है। काफ़ी सही लगा मुझे देखने में। ऑल ओवर स्मार्ट बैंड की बात करें तो वैल्यू फॉर मनी है। अभी ये इंडिया में अवेलेबल है नहीं। तो जैसे मैंने बताया, अगर आपको बाय करना है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ये अभी बैंगवुड साइट से मैंने मंगवाया है और आपको रिस्ट बैंड के भी नीचे लिंक मिल जाएंगे। अगर मैं इसको रेटिंग दूँ 10 में से तो मैं इसको 9 रेटिंग दूंगा इस रिस्ट बैंड को इस प्राइस रेंज पर। काफ़ी अच्छा, काफ़ी कूल स्मार्ट बैंड है और लुकिंग वाइज भी, स्टाइल स्टेटमेंट भी इसने मेंटेन करा हुआ है। तो ये थी एक छोटी सी अनबॉक्सिंग वीडियो MI बैंड 3 की। अगर आपको अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो वीडियो चेक करें मेरे चैनल की जाकर। अगर आपको अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करना ना भूलें। और कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताएं कि आपको ये बैंड कैसा लगा और आपकी क्या राय है। आप इसे लेना चाहते हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा और कमेंट में भी मैंने पिन करा है। आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी जाकर फॉलो कर सकते हैं। जैसे मैंने बताया, वहाँ पर एक गिव अवे चल रहा है तो आप वहाँ जाकर पार्टिसिपेट कर सकते हैं उसमें। तो लिंक आपको उसका भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और कमेंट में मैंने पिन करा है। तो आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही था। मिलते हैं जल्द एक नई और एक्साइटिंग वीडियो में। तो जब तक के लिए जो मन में आएगा गाइस वो करें। डू व्हाट योर हार्ट फील्स। स्टे ट्यून्ड विद द एचबीएन बॉक्स गाइस। बाय।